गुंजन है और ग्राम मलाका से आई हुई है। ये बता रही है कि मेरे 2 महीने से सांस फूल रहा था, खांसी आ रहा था, इस बीमारी से मैं बहुत परेशान थी। एक रात मैंने प्रभु के सामने घुटन टेकी और रो रो कर प्रार्थना करने लगी, हे प्रभु यीशु, यदि मेरा सांस फूलना बंद हो जाएगा, खांसी चली जाएगी, आपके भवन में चलकर गवाही दूंगी। ये बता रहे हैं आज मेरे शरीर से खांसी और सांस फूलने की बीमारी पूरी तरह से चली गई है। इसके लिए हम खुश हैं और परमेश्वर पिता को धन्यवाद देती हूँ। ताली बजा के परमेश्वर पिता को धन्यवाद दे और जो ताली बजा के परमेश्वर पिता को धन्यवाद दे। आमीन।